इसके ले लो, पहले वीडियो ले लो पूरा, ठीक है, स्टडी करो। ये ले लो, ये मास्क रोडेंट रिपेलेंट, रोडेंट रिपेलेंट चूहे के लिए। और ये अपना गैस लीकेज के लिए। ये है CO2 गैस लीकेज बैटरी के और लिए। ये फायर अलार्म है। फायर अलार्म उसका ही है, गैस लीकेज का अलार्म बजेगा। और ये क्या है WLD अपना? बना CCTV का POE स्विच है उसमें। PO स्विच है ना। हाँ, यहाँ पे NVR रखा है, हाँ, ये NVR है नीचे और PA सिस्टम है। और ये माइक है। आज अपन एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे यहाँ पे।